इस वीडियो में मैं बताने वाला हूं कि मोटर 5-10 मिनट या आधा घंटा चलने के बाद क्यों बंद हो जाता है, इसमें क्या क्या प्रॉब्लम हो सकता है जिसके कारण मोटर 5-10 मिनट या आधा घंटा चलने के बाद बंद हो जाता है। तो इस वीडियो में मैं 3 ये प्रॉब्लम बता सकता हूं जो जिसके कारण जो है मोटर आपका 5-10 मिनट या आधा घंटा चलने के बाद मोटर आपका बंद हो जाता है। और ये भी बताऊंगा इस वीडियो में कि मोटर 5-10 मिनट चलने के बाद बंद हो जाता है तो उस प्रॉब्लम को आप सोल्व कैसे कर सकते हैं। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करता हूं। तो देखिए, पहला जो कारण है कि आपका मोटर जो है वह जल चुका है। तो फिर आप कहेंगे कि मेरा मोटर जल चुका है तो मेरा मोटर फिर चल कैसे रहा है। तो देखिए, मोटर जब तक जो है बॉडी अर्थ नहीं हो पाएगा तब तक मोटर आपका चलते रहेगा। मोटर बॉडी अर्थ होने पे भी अगर उसमें देखिए दो पोल, 4 पोल, 6 पोल का ऐसे मोटर होता है, अगर सभी पोल बॉडी अर्थ नहीं हो पाता है तो आपका मोटर चलते ही रहेगा। और मोटर में देखिए वो इंसुलेशन जो वायर पे, कॉपर वायर पे इंसुलेशन चढ़ाया रहता है, वो भी अगर आपका शॉर्ट नहीं है सभी एक साथ तो मोटर आपका चलते रहेगा। वो मोटर जो है ज्यादा ओवर करंट लेगा और मोटर आपका चलते रहेगा, मोटर बंद नहीं होगा। ये 5-10 मिनट जब चलेगा मोटर ज्यादा गर्म हो जाएगा तो उसमें एक थर्मोस्टेट रिले लगा हुआ रहता है, वह आपको मोटर को ऑफ कर देगा। और देखिए, दूसरा जो प्रॉब्लम है जो आपका ये टीओपी जो है थर्मोस्टेट रिले वह खराब हो चुका है, जिसके कारण जो है मोटर 5-10 मिनट या आधा घंटा चलने के बाद मोटर बंद हो जाता है। थोड़ी सी हीट होने के बाद वह जो है ये उसमें स्प्रिंग टाइप का एक बना हुआ रहता है थर्मोस्टेट रिले में, जो थोड़ा गर्म होने के बाद ही वह ऊपर जाकर छोड़ देता है और आपका कांटेक्ट नहीं बन पाता है उस मोटर में, तो वह मोटर नहीं चल पाता है। और ये तीसरा जो प्रॉब्लम है कि देखिए आपके यहाँ वोल्टेज कम है या तो वोल्टेज ज्यादा है। अगर देखिए कोई भी पंप मोटर आप चलाते हैं तो उसमें कम से कम आपका मोटर में 180 वोल्ट होना चाहिए और ज्यादा से ज्यादा 230 वोल्ट होना चाहिए। जो मोटर 230 वोल्ट का है उसके बारे में बता रहा हूँ, और जो मोटर आपका 170 वोल्ट का है उसमें कम से कम 150 वोल्ट होना चाहिए और ज्यादा से ज्यादा उसमें होना चाहिए 180 या 90, इससे ज्यादा नहीं होना चाहिए। तो अगर आपको कैसे ये पता चलेगा कि मेरे यहाँ वोल्टेज कम है या ज्यादा है, तो देखिए कम रहेगा तो आपको ये पता चल जाएगा, क्योंकि मोटर जो है उखड़ने में वह थोड़ी प्रॉब्लम करेगी आपको, या हाथ से नचाना पड़ सकता है या मोटर बहुत स्लो स्लो होकर तब स्पीड पकड़ेगी। और ज्यादा वोल्टेज में तो है आपका आपसे बीमारी नहीं पकड़ा पाएगा, क्योंकि मोटर जो है वह अपना ताकत से एक ही जा में उखड़ जाएगा। तो मोटर जब ज्यादा ये वोल्टेज पे चलेगा तो उसमें फिर वह थर्मोस्टेट रिले जो है वह गर्म हो जाएगा, क्योंकि मोटर जो है आपका हाई करंट लेकर चलेगा, उस समय भी आपका मोटर गर्म होकर बंद हो जाएगा। तो दोस्तों, यह था 3 ये प्रॉब्लम जिसके कारण मोटर जो है चलने के बाद 5-10 मिनट आधा घंटा चलने के बाद मोटर बंद हो जाता है। तो उम्मीद करूंगा कि आप समझ गए होंगे कि मोटर 5-10 मिनट चलने के बाद क्यों बंद हो जाता है। तो चलिए मैं वीडियो को यहाँ पे लास्ट करता हूँ। अगर इसी तरह का आप वीडियो देखना चाहते हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए। चलते हैं तब तक के लिए अगले नेक्स्ट वीडियो में।